क्या आप जानते हैं, शिमला के पास मशोबरा की वादियों में एक ऐसा पार्क है जो आपको हिमाचल में बैठकर भी इटली की सैर करवा देता है। इसे 19वीं सदी में एक इतालवी फोटोग्राफर और शेफ फ्रेडरिक पेलिटी ने बसाया था और अपने शहर के नाम पर इसका नाम रखा। क्रेग नैनो समुद्र तल से करीब 7,000 फीट की ऊंचाई पर बसा। यह नेचर पार्क अपनी इतालवी शैली की वास्तुकला, हरे भरे लॉन, शांत झील और खूबसूरत ट्री हाउस के लिए मशहूर है। यहाँ आकर आप कर सकते हैं पिकनिक, नेचर वॉक, पक्षियों को निहारना और हिमालय के नज़ारों का भरपूर आनंद लेना। अगर आप शिमला घूमने जा रहे हैं तो मशोबरा का यह छोटा सा स्वर्ग, क्रेग नैनो नेचर पार्क, ज़रूर देखें। यकीन मानिए, यह जगह आपकी यादों में हमेशा जिंदा रहेगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हिमाचली कल्चर को फॉलो ज़रूर करें।